Sir, sir, look here. सर सामने सूरज सूरज लेफ्ट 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 सूरज सर सर बाइट सर आदिल आदिल पूछने वाला को है क्या आप I think all the best leaders should get an award because they work so hard towards it. I'm actually here because my mom is here and I'm meeting my mom after very long and I hope she's wearing a sari. What is the true leadership? What quality should have for the leadership? You should be focused, you should be having your own willpower, you should be having your own sensibilities and your own views on and you should stick to it. Yeah, I think that's being a leader. So what are your upcoming projects? I'm starting a film now in 20-25 days from now. And it's a love story, it's an action love story. No, that's it. That's all I can say. Okay, thank you. I hope my mom is wearing a sari because I haven't seen her in a sari in such a long time. Did she come? Yeah. Hi. What do you like to say about it? I think it's a beautiful, I wouldn't say initiative. It's a lovely idea and a thought because हर साल कितने साल कोई ना कोई एक ऐसा इंसान ज़रूर आता है who kind of does something path breaking and his story his her story needs to be told so that बहुत सारे लोग जो शायद वो करना चाहते हैं जो वो दिल में सिर्फ एक wish रखते हैं कि काश मैं ऐसा कर सकता उनके लिए एक inspirational story बहुत ज़रूरी है time and again कि यार अगर वो कर सकते हैं अगर they rose from nothing to great height why not I So I think time and again people need to be reminded to be given that boost, that encouragement and the stories of such pathbreakers need to be told so that more people get inspired and if not, in the least possible way, just step out and do whatever they want with all their heart. Jo dil mein unki jo bhi khwahish hai, at least wo jeene ki tamanna ya, you know, that force to live that, wo kabhi marna nahi chahiye. I think inspiration. Anybody can be a leader. I think मेरे लिए शायद मेरे teacher मेरे leader हों. So each to his own. किसी के लिए जैसे जैसे आप life में बढ़ते हैं आपके लिए leader भी बढ़ता रहता है. Depending on what you really want to do. So I think at my stage I just want to The list never ends. So anybody who you look up to, who gives you that inspiration, ki nahi yaar, step up, live your life, do follow your dreams. I think that for me would be my leader. Begum Jani, sir, Begum Jani is appreciated. How do you feel about it? excited I'm nervous I'm excited and I hope it does very well there's also Aisha my virtual girlfriend which released which is doing very very well and I just want to tell people films web content again web content is something so new we are trying to do something path breaking and
Aisha ke liye, I'm really happy because we are leaders in you know, the first sci-fi web series of India. So I wish more people jo kahanikar hain, jo kahaniyan likhte hain, jo acting karte hain, step up, and jinko kabhi platform nahi mila movies ka nahi and serials ka nahi, to ek chhota sa jo initiative hai to build up the web content, I wish more people take inspiration and step up and live their dreams, tell their stories. Thank you for that question. Hi. All right. Questions can be showered on my perfect. I'm sorry. Yes. Rohan, the thing is, like, you have been promoting your film, okay. I have been to Kapil Sharma show. Yes. How was the experience? I can't tell you. It has been one of the best experiences of my life because I remember watching Kapil Sharma's show so many times and wishing, you know, Kash, and suddenly there was Begum Jaan, so and we were on the Kapil Sharma show. So again, coming back to tonight's award and the theme for today, leadership, I just want to tell people that never stop wishing. You never know what wish comes true, because I never thought you know, I would be on Kapil Sharma's show one day, and I always wanted to. And I said, "Ki kabhi itni badi picture karenge to wahan pe jaane ko milega." But you know, dreams can come true any time. So just keep doing your work, follow your dreams, follow your passion. And who knows? But Sunil aur Kapil alag ho gaye. Jee. Doldrums chal raha hai. Jee. Please, kya hoga iska? Aur aap kya chahiye? Kya ho jaye? यार अब मैं मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि लोगों को बहुत प्यार से एक दूसरे के साथ रहना चाहिए, एंड आई विश दे मेक पीस बिकॉज वी विल मिस देम, द होल कंट्री इज़ गोइंग टू मिस देम, एंड दे हैव बीन सो एंटरटेनिंग एंड दे हैव मेड सो मेनी पीपल लाफ, सो आई विश द टू ऑफ देम गेट बैक टुगेदर, दैट इज़ माई विश फॉर देम, एंड या रेस्ट ऑल लव टू गॉड. आप मुझे मरवाओगे. It has already been, I think, said. So, मैं कुछ नहीं बोलूँगी इसके ऊपर. But I'll only say, good things take time. So you have to wait for good things. मैं कुछ नहीं बोल रही. चलो ठीक है, अच्छी है. Have a present evening. Thank you so much. Thank you. What is it? Yes, absolutely. Dad, thank you so much. Good evening. How are you? Leadership. What means to you? Leadership. I think leadership. Jo bhi ho, I think in a very right manner, in a very positive manner, wo desh ko chalaye, society ko chalaye. For me, leadership is that. आज आप यहाँ I really don't know, but I'm very happy to be a part of this award function, and I am very, very excited. I'm looking for forward for a really good like award show happening and good performances happening. I think हमारे जो Prime Minister हैं, Mr. नरेंद्र मोदी, उन्होंने काफ़ी कुछ ऐसा बता दिया है हम लोगों को कि लीडरशिप की क्वालिटीज़ क्या होती हैं, लीडरशिप में ऐसे कौन लीडर जो हमारे देश का होना चाहिए, या लीडर कौन होना चाहिए, उसमें क्या क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए. हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी ने सब कुछ हमें बता दिया है, इससे ज़्यादा हमें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है. एंड इतना अच्छा लगता है कि यू नो द सोसाइटी इज़ चेंजिंग, हमारा देश चेंज हो रहा है, एंड इट इज़ चेंजिंग फॉर गुड, फॉर बेटरमेंट. एंड बहुत खुशी है दैट यू नो वी हैव आवर प्राइम मिनिस्टर विद अस नाउ. डेफिनेटली आई थिंक जो भी यूपी में हो रहा है, काफ़ी कुछ वुमेन के लिए चेंजेस हो रहे हैं. अभी तो बुरी तरह से हाँ काफ़ी कुछ अभी यू नो मूव पे है, अभी तक प्रॉपर नहीं हुआ है, लेकिन आई एम श्योर जो आ चुके हैं यू नो यूपी में हमारे योगी जी और वो जो करेंगे वो कमाल करेंगे, एंड आई एम वेरी वेरी श्योर, क्योंकि उन्होंने वैसे भी जब तक वो गोरखपुर से थे तब तक उन्होंने काफ़ी कुछ गोरखपुर के लिए किया है, एंड अब वो एंटायर जो यूपी के लिए करेंगे आई एम श्योर वो बहुत अच्छा करेंगे. तो कहाँ और दिखोगी आप आने वाले समय में?
मैं फिलहाल यहाँ दिख रही हूँ आप लोगों के सामने, और जहाँ जहाँ आप होंगे वहाँ वहाँ मैं होंगी, और जहाँ मैं होंगी आप लोग कहीं ना कहीं नज़र आ ही जाओगे। राजनीति में आने का सोचा? राजनीति में आने का मैंने बिल्कुल नहीं सोचा है। आई थिंक मैं अगर पॉलिटिशियन बन जाऊँ सो आई थिंक मैं करप्शन से बहुत दूर होंगी। मैं करप्ट पॉलिटिशियन बन नहीं सकती हूँ। सो आई थिंक एक आज तक का जो एक हमारा नज़रिया रहा है पॉलिटिक्स के लिए वो ये रहा है कि पॉलिटिशियंस बहुत करप्ट होते हैं, लेकिन फॉर्चुनेटली हमारे प्राइम मिनिस्टर ने आकर ये काफ़ी कुछ चेंजेस किए हैं, और अगर ये चेंजेस आने वाले वक्त में हुए तो और करप्शन नहीं हुआ और हमारे पॉलिटिक्स में पैसा वैसा खाने वाली चीज़ें नहीं हुई, देन आई वुड लव टू बी अ पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स। आई डोंट थिंक नेता की तो फिलहाल नहीं बात करेंगे, बट अगर हमारी सोसाइटी के लिए, हमारी सोसाइटी मैगजीन के लिए हमें आए हुए हैं, सोसाइटी के लिए अगर हम लोग कुछ भी कर सकें एज अ ह्यूमन बीइंग तो हम सबके लिए बहुत अच्छी बात है, और देश का भला होगा, सोसाइटी का भला होगा। तो थैंक यू सो मच। पूरा क्या बना दिया। मैम लैब में, मैम लैब, मैम आपके लैब में। गुड इवनिंग। यू पार्ट ऑफ द सेरेमनी इन व्हिच कैपेसिटी यू आर प्रेजेंटिंग एन अवार्ड और लाइक यू आर गेटिंग एन अवार्ड? आई एम नॉट डूइंग एनी ऑफ इट। Yeah, so they have specially called you so that the award ceremony can happen. Yeah, exactly. It can't happen without you. Pretty girls have to come so that everything goes properly. Such a fantastic answer. I'm sure you have plenty of them here today. No, but like such an honest and truthful answer. I have to be honest. Eventually the truth will come out, so what's the point of being not honest? I don't remember, it's in my phone. You know, I'm really terrible in these things. I like what I wear, but I'm very bad with names. I'm really good with faces. I'll never forget your face ever now. But names, I keep forgetting. A little bad in that. I think quite probably. Pretty girls get away with anything. So I'm wearing a dress which is by House of CB, and jewelry by Aquamarine. Wow, very nice. Sorry. Yeah. And any hobbies, like do you like singing? No. Okay. And what according to you are the qualities of a leader? I think confidence, honesty, and I think these two are very important. Education is very important, because I really believe that a leader who's being followed by so many people, who's an inspiration of so many people, should be educated, should be honest, and should be truthful. So yeah, I think these three things are very important. And some people are like eager to ask you, where we are supposed to see you next? Oh, I have just signed an international project. It's a Canadian movie. Hindi movie, I think very soon. बहुत सारे टिप्स दिए हैं, एग्जैक्टली। कोई एक हमारे से शेयर करना चाहेंगे आप? उसी ने मेरे को ला के दिया ये प्रोजेक्ट। नो, इट्स नॉट लाइक दैट, इट्स जस्ट दैट व्हाटएवर गुड कम्स योर वे यू शुड साइन इट। आई एम वेटिंग फॉर समथिंग गुड टू हैपन इन हिंदी। आई थिंक इंशाल्लाह बहुत जल्दी बॉलीवुड में भी आई साइन समथिंग रियली सून, बट दिस वॉज अ कनेडियन मूवी विच केम माई वे, and it's a very interesting role, and they are showing Indian girl in a very good way, so there was no reason for me to say no, and I'm really excited about that. What's your reaction on those, like hum log zyada chahte the Priyanka usme dikhe? I think everybody knows she's a main protagonist, she's like the main villain. It's just that you know how Priyanka works, she has her own marketing scheme. So I think when her trailer will come, it's only going to be Priyanka. Right now it's going to be little chota chota chota, and then the bomb. Thank you so much. Thank you. Keep meeting, haan ji, your boy handy.
Thank you guys. सारी सोशल कॉजेस से आप जुड़े हुए हैं? नहीं यार, कोशिश करता हूँ, कुछ करता रहूँ थोड़ा बहुत. मोदी जी से खास जुड़ गए लगता है? That's happened by default. कोशिश की थी कि कुछ करें and it's worked out quite fine. मैं बताती हूँ कि लीडरशिप में आजकल like he is an example, Mr. मोदी. See, मोदी जी is an example everywhere probably today. It's like you are talking about him throughout the globe. And in the years to come, probably he'll be the only man which we are looking at where leadership will really matter. And he took all the best quality a leader can have? Focus. One has to just focus on what you're looking at and ensure that you try and deliver to the best of your abilities. I was told that. You are getting it. I'm calling it. So, have a pleasant evening and congratulations. Thank you so very much, dear. Thank you so much. अच्छा तुम जो करोगे वही होगा. डांटो मत. अच्छा अवार्ड, और मुझे लगता है मैं हर साल आता हूँ. मेघना पब्लिकेशन ने सालों से ये अवार्ड करते जा रही है और इस बात की खुशी है मुझे कि अलग अलग क्षेत्र से, अलग अलग फील्ड से लोगों को अवार्ड मिल रहा है. इट्स अ ग्रेट ऑनर टू बी ओवर हियर एंड आई अप्रिशिएट मेघना पब्लिकेशन आरी हीरा जी टू गिव ऑल द ड्यूज टू ऑल द पीपल हु हैज बीन एक्सेल इन देयर फील्ड्स. थैंक यू. हाँ कि जाइए. हाँ बोलिए. एक तो मुझे कहना पड़ेगा आप जो चुनते हैं लाइक दैट्स अ जेम. शी इज अ जेम, पता हूँ. शी इज सच अ ब्रेव गर्ल. आपको याद है वो अपन ने बैंड्रा में जो बुक स्टोर में यू रेड आउट द पैसेज? आपको घटना नहीं मानूंगी. लाइक आई रियली अप्रिशिएट दैट थिंग, लाइक सो ब्रेवली यू डिड दैट थिंग. वेल इट वाज जस्ट, आई थिंक इट वाज अ फन इवनिंग एंड आई जस्ट टुक पार्ट इन दैट, सो थैंक यू. बट इट नीड्स नर्व्स ऑफ स्टील टू डू दैट. रियली? या थैंक यू. या कोई नहीं, बात बताएंगे. मेरे ख्याल से इंदु सरकार जो हमारी फिल्म है और ख़त्म हो चुकी है, पोस्ट प्रोडक्शन वर्क चालू हो चुका है, जुलाई अगस्त में रिलीज़ होगी. जैसे आप लोग ने मेरे ख्याल से जितना इस पिक्चर के बारे में सुना है या इसको जाना है, एक ऐसी फिल्म जो इमरजेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू को दर्शाती है, उस वक्त 1975-77 के बीच में 19 महीने में क्या गतिविधियाँ हुई, ये उसके ऊपर जो है वो फिल्म है. और डेफिनेटली मेरे ख्याल से आज की युवा पीढ़ी खास करके इस सब्जेक्ट को
जानने के लिए उत्साहित है क्योंकि एग्जैक्टली इमरजेंसी के टाइम पे हुआ क्या था कितनी बताएगी। मुझे लगा कि जो कैरेक्टर है इंदू का जो इतनी मैं मुझे लगा कि उस कैरेक्टर को जस्टिफाई ये कर पाएगी और इन्होंने बहुत ही अच्छा किया। हर फिल्म मेकर के दिमाग में ऐसा होता है कि एक जो उसकी प्रोटैगनिस्ट है वो किस तरह पर्दे पे उसको एक अलग लेवल पे लेके जाएगी एंड डेफिनेटली खरी उतरी है इस रोल को लेकर और डेफिनेटली दर्शक भी उसको उतना ही पसंद करेंगे जितना एक फिल्म मेकर का विजन है। तो जैसा मधु ने कहा कि फिल्म एमरजेंसी के टाइम की है विच इज़ बेसिकली दोज 18-19 मंथ्स ऑफ एमरजेंसी। तो बैकड्रॉप वो है फिल्म का। आई एम प्लेइंग द रोल ऑफ इंदू सरकार एंड इंदू सरकार इज शी हैज़ गॉट नथिंग टू डू विद पॉलिटिक्स। शी इज़ अ वेरी नॉर्मल गर्ल जिस सो द फिल्म इज हर स्टोरी ऑफ शी फाइंडिंग हर सेल्फ। सो इट्स अ वेरी ह्यूमन स्टोरी। देर इज नथिंग पॉलिटिकल और एनीथिंग अबाउट इट बट द बैकड्रॉप इज पॉलिटिकल एंड द बैकड्रॉप इज एमरजेंसी। मिल नहीं पाते आप इन दिनों से, ज़्यादातर एक ही को दे देते हैं आप। ये ऐसा किसने कहा आपसे समीची? ऐसा हो सकता है मैं मिल नहीं पाता आपको? आप ये कैसे सोचा? कहाँ कल्याण वगैरह के आगे शूट कर रहे हैं। चलिए ठीक है। अच्छा नहीं करजत कल्याण नहीं करजत में शूट कर रहा हूँ। मैं आपसे सर ये पूछा था कि लाइक फिर CBFC वापस से अपने मतलब डिसीजंस के ऊपर वो रहता है कि विवादों में रहता है। आपकी फिल्म तो हमेशा कहीं ना कहीं इनको छूते हुए निकलती है तो नहीं मेरा भी हमेशा कई बार ऐसा हुआ है। देखिए अब की सरकार हो पहले की सरकार हो CBFC से हमेशा लोगों को प्रॉब्लम रहा है, चाहे चांदनी बार के लिए हो पेशत्री के लिए ट्रैफिक सिग्नल के लिए मुझे हमेशा प्रॉब्लम रहा है। तो ये जो है मैंने पहले भी कहा था कि CBFC को और थोड़ा मॉडरेट होना चाहिए और थोड़ा पुशिंग द एनवलप वाला जो एक पूरा सिनेरियो में जाना चाहिए। लेकिन मेरे ख्याल से स्लोली स्लोली बदलेगा, टाइम बदलेगा और डेफिनेटली मैं चाहूँगा कि इसे परिवर्तन आए। लेकिन जो एपिलेट का डिसीजन आने वाला है शायद लिपस्टिक अंदर द बुर्का का, आपको लगा ये जिस तरह से चीज़ इस घटना पे हुई है वो? देखिए मैं जिस वक्त ये लिपस्टिक अंदर द बुर्का की बात हो रही है उस वक्त मैं शूटिंग कर रहा था मेरी फिल्म के बारे, तो मुझे इतना मैंने फॉलो नहीं किया इस न्यूज़ को। लेकिन मैं डेफिनेटली चाहूँगा कि हर एक किस्म का जो एक फॉर्मुलेशन होता है कि आप पहले CBFC जाते हो फिर आप रिवाइजिंग जाते हो फिर ट्राइब्यूनल जाते हो, ये एक प्रोसेस होता है। तो मुझे नहीं लगता मेरे ख्याल से ट्राइब्यूनल में गई है तो डेफिनेटली डिसीजन आएगा। और मैं शाम बेनेगल कमेटी ने भी इसका ये किया कि इसको अबॉलिश करना चाहिए, तो डेफिनेटली सरकार इस पर थोड़े दिनों में या कितने टाइम जो भी होगा जो रिकमेंडेशन गई शाम बेनेगल कमेटी की उसको डेफिनेटली देखेगी और उस पर रिकमेंडेशन करेगी एंड वो सब पूरी इंडस्ट्री के लिए अच्छा होगा। पर कितना समय, एक साल तो हो गया सर, लेकिन टाइम तो लगता है ना, चीज़ें को बदलने में ना टाइम तो लगता है। आपका विश्वास है मोदी सरकार पे? 100% विश्वास है। और योगी सरकार पे? 100% विश्वास है। आपको लगा? और बताइए और कौन सी सरकार? आप ये पूछिए हिंदू सरकार पे। चलिए थैंक यू। चलो थोड़ा जोर से मेरे भाई आवाज़ नहीं आ रही थी। सोसाइटी वैक्सीन इज गिविंग अ अवार्ड फॉर द पर्सन फॉर द लीडरशिप, व्हाट डू यू लाइक टू से अबाउट इट? आई थिंक इट्स अ ग्रेट थिंग यू नो फॉर एनी पर्सन टू रिसीव सच एन ऑनर एंड आई थिंक व्हेन यू वर्क ऑल योर लाइफ सो हार्ड टू अचीव योर गोल्स एंड यू गेट रिकॉग्नाइज्ड फॉर इट आई थिंक इट्स अ ह्यूज थिंग एंड आई फील सोसाइटी इज डूइंग अ डैम गुड थिंग। व्हाट क्वालिटी शुड हैव फॉर अ लीडरशिप व्हाट डू लीडरशिप? आई थिंक यू हैव टू डू गुड टू अदर्स, यू नो यू हैव टू अचीव योर गोल्स एंड without any personal agendas you should do good to the society. So I think that's a
time you were, when you actually leave a mark in the society, and I think it's very important for any individual to do that. Sir, is it true you're doing an international project? Yeah, this one which is in the pipeline, and hopefully that'll come early next year, and fingers crossed, many more to come. So other than that, any upcoming project? Yeah, this is one. I'm right now coming from Hyderabad and shooting for a Telugu film. Then for my home production also, I'm planning to start two movies this year. And like I said, you know, things are looking pretty exciting. Thank you. Thank you so much. Thank you.